आप एरोप्लेन से यात्रा करते हैं। मान लीजिए अगर एरोप्लेन पे कभी बिजली गिर जाए तो क्या होगा, चलिए जानते हैं। असल में जब भी किसी एरोप्लेन पर या किसी विमान पर बिजली गिरती है तो वो उसकी ऊपरी परत से होकर गुजर जाती है। हालांकि इस दौरान विमान को झटका जरूर लगता है, लेकिन आसमान की बिजली कितनी भी ताकतवर क्यों ना हो, लेकिन उस बिजली का असर अंदर बैठे प्लेन में किसी मुसाफिर पर नहीं होता और न ही प्लेन को नुकसान पहुंचता है, क्योंकि ये एरोप्लेन की परत जो है बिजली के गुजरने वाले मेटल से ही बनी होती है। इसके अलावा विमान के इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसर और फ्यूल टैंक भी इसी तरह की सरफेस से प्रोटेक्ट होते हैं। इसीलिए आसमानों से गिरने वाली बिजली से एयरप्लेन और विमानों को कोई खतरा नहीं होता। दोस्तों, ऐसे गजब के इन्फॉर्मेटिव फैक्ट्स देखने के लिए हमारे साथ बने रहें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब। और यह फैक्ट आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताएं।